2 हफ्ते से ज़्यादा हो गई और बच्चे की खांसी अभी भी चल रही है। इट्स नॉट जस्ट अ कोल्ड, ये एलर्जी खांसी भी हो सकता है। रोज रात में खांसी, खेलते ही फिर से कॉफ, हर बार नए सिरप ट्राई कर चुके हो पर फर्क ज़ीरो। एलर्जिक खांसी बच्चों में क्रॉनिक कॉफ का नंबर 1 रीज़न है और इसका पैटर्न होता है रात में या अर्ली मॉर्निंग कॉफ, दौड़ने या हंसने के बाद कॉफिंग, फिर वीजिंग या सीटी वाली सांस। ये सब साइंस माइल्ड लगते हैं पर टाइम पे पकड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रीटमेंट सिंपल होता है बट डिले करने तो कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकते हैं।